पहाड़ मेरा दोस्त। मुकेश श्रीवास्तव। 23 नवंबर 2003। ऑफिस। मेज के ठीक सामने खिड़की, खिड़की के सामने पहाड़। पहाड़ चुप, मैं चुप। पहाड़ मुझे देखता है, मैं पहाड़ को। पहाड़ अपने आप में गुम, मैं अपने आप में। पहाड़ कुछ कहना चाहता है, नहीं कह पाता। मैं कुछ सुनना चाहता हूँ, नहीं सुन पा रहा। उसकी जबान कुछ कहती है, मेरे कान नहीं सुन पाते। पहाड़ की आंखें खामोशी से कुछ गाने लगती हैं, मेरी आंखें सुनने लगती हैं। पहाड़ का खामोश संगीत बरसने लगता है। बारिश खिड़की के अंदर आ चुकी है, मैं पूरी तरह से भीग चुका हूँ, फिर भी खामोश हूँ। खामोशी गीत सुन रही है, पहाड़ गा रहा है, मैं भीग रहा हूँ। भीगते भीगते गलने लगता हूँ, बूंदे बन गया हूँ। बूंदे पहाड़ पे बरसने लगी, टप टप झमझम। पहाड़ खुश होने लगा, मुस्कुराने लगा। बूंदे सुरमई रंग में हंसने लगी, मैं मुस्कुराने लगा। पहाड़ ने पहली बार जबान खोली। दोस्त, वर्षों से ये खामोश खिड़की देखता हूँ खिड़की के पार की मेज, मेज के उस पार की एक जोड़ी आंखें, आंखों के उस पार पहाड़, निचाट नंगी चट्टानों का पहाड़, जिसमें कभी कोई झरना नहीं बहता, कोई नदी नाला नहीं बहता, कभी हरियाली नहीं पनपती। दोस्त, तुम इस पहाड़ के साथ साथ जी रहे हो। क्या तुम भी एक पहाड़ ही हो? मैं बरसने लगता हूँ, जोर जोर से। मेज भीगने लगी, खिड़की भीगने लगी। पहाड़ घबराने लगा, मैं सिसकने लगा। मैं सिसकन बन गया, सिसकन शब्द बन गए। शब्द बूंदे बनती रही, बूंदे बरसती रही। बूंदे पहाड़ पे गिरने लगी। पहाड़ आश्वस्त हुआ, पहाड़ सुनने लगा। दोस्त, दुखी मत हो, तुमने तो सही कहा। तुमने वही पूछा जो तुमने देखा, जो जाना, जो महसूसा। सचमुच मैं भी एक पहाड़ हूँ, निचाट पहाड़, नंगी चट्टानों का, बिना झरने का, बिना हरियाली का। पर मैं हमेशा ऐसा नहीं था, मैं एक इंसान था। मेरी आंखों में भी झरने बहते थे, मासूम झरने। कभी मेरी पीठ पर भी उम्मीद के जंगल उगा करते थे, हरे भरे। उस जंगल में पेड़ थे, चीड़ के, देवदार के, अशोक के, महुआ महोगनी के और न जाने किस किस के। जंगल घना था पर डराता न था। झाड़ियां थी नागफनी की, देवदर की, बांस की, बेर की, बेशरम की, घनी घनी पर उलझती न थी। जानवर थे, शेर, चीता, भालू, हाथी। वे हिंसक थे पर पेट भरने तक। बेहद ठंडी खामोशी थी पर उसमें संगीत रहता। झिंगोरों का सू सू, भंवरों का हूं हूं, कोयल की कू कू। उसी जंगल में मेरी मोहब्बत भी रहती थी। हिरनी जैसी आंखें, मासूम, रंग चंपई, गाल गुलाब, जुल्फे आबनूस। तो कुलाचे भरती मेरी पीठ पर, गाना गाती कोयल सी। मैं मुस्कुराता, वो खिलखिलाती। मैं उसे पकड़ता, वो भागती, झाड़ियों में छुप जाती। मैं उसे पुकारता, वो ना बोलती। मैं घबराता, उसे ढूंढता जगह जगह। अचानक बादलों में धूप सी खिलती, मुझसे लिपट जाती। बरगद और बेल दोनों खुश हो जाते हैं। पहाड़ ने अपनी सांसें रोक ली, ध्यान से सुनने लगा। मैं भी कहता रहा। वो भी एक खूबसूरत सुबह थी। सूरज ने ताजा दम होकर अपने पंख फैला दिए थे। चिड़िया घोंसले से निकल निकल कर दाना दुनका की तलाश में जा चुकी थी। जानवर अपने अपने खोह और बिलों से निकल निकल कर शिकार की तलाश में जा चुके थे। नदी नाले अपनी रफ्तार से बह रहे थे। मैं और मेरी मोहब्बत दोनों खुश थे, अटखेलियां कर रहे थे, फल फूल और कंदमूल खा रहे थे, हाथों में हाथ लिए जंगल जंगल घूम रहे थे, नदी नाले पार कर रहे थे। तभी न जाने क्यों हम लोगों को जंगल पार करने का ख्याल आया और हम रास्तों के लिए जंगल झाड़ियां काटने लगे, पगडंडियां बनाने लगे, आगे बढ़ने लगे। और एक जगह आकर जंगल विरल होने लगा, झाड़ियां कम होने लगी।
संगीत बिखरने लगे। हम लोग ठिठक कर रुक गए। वहीं से दूर दूर तक का नजारा देखने लगे। दूर एक चमकती सी वस्तु दिखाई पड़ी जिसे पहले कभी न देखा था, जाना न था, सुना न था। हम दोनों उस चमकती चीज को ध्यान से देखने लगे। धीरे धीरे मेरी आंखें चुंधियाने लगी। मोहब्बत की आंखें चमकने लगी। मैं घबराने लगा। वो खुश होने लगी, कहने लगी उसे वही चमकती चीज चाहिए। मैंने उसे समझाना चाहा, वो चमक खतरनाक हो सकती है, वो हमारी दुश्मन भी हो सकती है, पर वो ना मानी। मेरे मना करने पर ताना कसने लगी, नाराज हो गई। हार कर मैंने उसे वो जंगल के मुहाने पे छोड़कर उस चमकती चीज को लाने चल दिया। मैं चलने लगा, आगे बढ़ने लगा, आगे और आगे। धीरे धीरे आंखों से ओझल होने लगी मेरी मोहब्बत, मासूम और खूबसूरत। ओझल होने लगा जंगल घना और हरा भरा। रास्ता मीलों लंबा, न कोई और न कोई छोर। दूर चमकती चीज आकर्षित कर रही थी। मैं दौड़ने लगा, तेज और तेज। मैं हांफने लगा, पसीने पसीने हो गया, पर बढ़ता रहा, बढ़ता रहा। अब तक रास्ते के दोनों ओर एक और जंगल उगाया था। जंगल कंक्रीट का, जिसमें टेढ़े मेढ़े रास्ते थे, घने और भीड़ से भरे, जिसमें मेरे जैसे ना जाने कितने और लोग भी दौड़ रहे थे, हांफ रहे थे चमकती चीज के लिए। पर वो चमकती चीज हर बार हमारे हाथों से दूर हो जाती। कभी हाथों में आके फिसल जाती, कभी मुट्ठी से अपने आप गायब हो जाती। पर हर नाकामयाबी के बाद फिर पूरी ताकत से उसके पीछे भागने लगता। अजब माहौल था आंख मिचौली का। कभी मंजिल रास्ता बन जाती, कभी रास्ता मंजिल। कभी वही रास्ता जंगल बन मेरी पीठ पे सवार हो जाता। फिर वो जंगल बाजार बन जाता, बाजार भीड़ बन जाता, भीड़, भागती भीड़, चमकती चीज के पीछे भागती भीड़। मैं बाजार को अपनी पीठ पे लादे भागता रहा, तेज और तेज और तेज। पसीना माथे से चू पैर तक आ गया था। मैं थकने लगा था, कदम लड़खड़ाने लगे थे, फिर भी बढ़ता जा रहा था। और एक दिन थोड़ी सी चमक पा ही ली। मैं खुश हो गया, नाचने लगा, पागल हो गया। पीठ पर ही जंगल लादे, बाजार लादे, भीड़ लादे वापस चल दिया जंगल की तरफ, अपनी मोहब्बत की तरफ। पहाड़ ने अपनी सांसें रोक ली। मैं आगे कहता रहा, पर दोस्त, जब वापस आया तो ना वहां जंगल था और ना मेरी मोहब्बत। सिर्फ एक पहाड़ था, निचाट पहाड़, मीलों लंबा, जिसके ऊपर उगाया था मेरी पीठ वाला बाजार। अब सिर्फ मैं हूं, बाजार है और ये निचाट पहाड़, बिना झरने का, बिना हरियाली का पहाड़। पर अभी भी मैं एक इंसान हूं, सिर्फ एक इंसान, जिसे तलाश है अपनी मोहब्बत की, अपने जंगल की, हरे भरे जंगल की। मेरे चुप होने के पहले ही पहाड़ सिसकने लगा। मैं हैरान, पूछा, मेरी कहानी सुन तुम क्यों उदास हो? तुम क्यों रो रहे हो? ये सुन पहाड़ की सिसकन हिचकियां बन गई, हिचकियां बूंदे बन गई, बूंदे बादल बन गए। बादलों ने मुझे बाहों में ले लिया। बादल दुलारने लगा, हवा जुल्फे संवारने लगी। पहाड़ कहने लगा, मैं सुनने लगा, दोस्त, तुम मेरे दोस्त ही नहीं, तुम मेरे बेटे हो। तुमने मेरी ही गोद में आंखें खोली, मेरी ही पीठ पे तुम बड़े हुए हो। यही तुम्हारी मोहब्बत भी परवान चढ़ी है। जिस दिन तुम उस चमकीली चीज के पीछे जा रहे थे, उस दिन मैं तुमको रोकना चाहता था, पर क्या करता, मजबूर था, क्योंकि मैं तो तुम्हारी तरह इंसान न था। तुम्हारी भाषा मुझे नहीं आती थी और तुम्हें मेरी। मैं तुम्हें बताना चाहता था, मादा हमेशा से हर चमकती चीज की तरफ आकर्षित होती रही है। मादा के उकसाने पे ही नर चमक के पीछे भागने लगता है और भागते भागते मृग मरीचिका में फंस दुखी हो जाता है। और फिर नर के दुखी होने से मादा भी दुखी होती है। उस दिन भी यही हुआ। तुम अपनी मोहब्बत के उकसाने में मृग मरीचिका की तलाश में चल दिए और इधर तुम्हारी मोहब्बत बरसों तक तुम्हारा इंतजार करती रही।
रोज सुबह सूरज उगते ही जंगल के मुहाने पे आकर तुम्हारा इंतजार करती। शाम अंधेरा होते होते निराश हो जंगल में लौट जाती। मुझसे उसकी उदासी न देखी जाती, पर मैं भी मजबूर था। और एक दिन जब उसका धैर्य जवाब दे गया तो वो भी तुम्हें ढूंढने चल दी और आज तक वापस नहीं आई। कुछ लोग कहते हैं कि वो पागल स्त्री आजकल राजधानी की बदनाम गलियों में खड़ी हो तुम्हारा इंतजार करती है। कुछ लोग कहते हैं कि कुछ लोगों ने शहर की सड़कों पे उसकी नोची खुसोटी हुई लाश को देखा था। ये कह के पहाड़ चुप हो गया, एक मुर्दा खामोशी के साथ। मैं बूंद बूंद रिस रहा था बादलों की बाहों से पहाड़ की गोद में। खिड़की अभी भी खुली थी, मेज के ठीक सामने, ऑफिस में। 12 दिसंबर 2003। ऑफिस। मेज के ठीक सामने की खिड़की आज भी खुली है। पहाड़ भी उसी तरह खड़ा है, हर रोज सा। पर पहाड़ चुप है, कई दिनों से। चुप पहले भी रहता था, पर अक्सर खामोशी बतियाती थी। पौधों के हिलने से, हवाओं के चलने से, चिड़ियों के चहकने से, बादलों के गरजने से। पहाड़ ही नहीं, पूरी कायनात चुप है। सूरज अपनी रोशनी फैला धीरे धीरे हाँफ रहा है, किंतु किरणों में वो तेजी नहीं है जो होनी चाहिए। छोटी से छोटी पत्तियों ने भी अपनी हरकतें बंद कर रखी हैं। सफेद बादलों ने दूर कहीं आसमान में अपना मुखड़ा छुपा रखा है, जो बिन पानी के रुई के फाहों से दूर कहीं उड़ते चले जा रहे हैं, खामोशी से। पहाड़ मुझे देखता है, मैं पहाड़ को। पहाड़ चुप है, मैं चुप। पहाड़ अंदाजा लगा रहा है मैं क्या सोच रहा हूँ, मैं अंदाजा लगाता हूँ वो क्या सोच रहा होगा। मेरी आंखें पहाड़ की आंखों को देखती हैं, पहाड़ की आंखें मेरी आंखों को। दो चाहने वाले आंखों ही आंखों में एक दूसरे को सब कुछ बता देना चाहते हो, कह देना चाहते हो। सांस सांस एक हो जाना चाहते हो। जब काफी देर हो गई तो आज भी पहाड़ ने ही चुप्पी तोड़ी। दोस्त, मैं देखता हूँ तुम अक्सर इसी तरह खामोश घंटों मुझे देखते रहते हो, बिना कुछ बोले। आखिर तुम मेरी नंगी पथरीली चट्टानों में क्या खोजते रहते हो? इन घने पेड़ों के बीच तुम्हें क्या दिखाई पड़ता है, या इन हवाओं में कौन सा संगीत सुनाई देता रहता है? पहाड़ ये कहकर चुप हो गया। मैं फिर भी मुस्कुराता हूँ, मन ही मन शब्दों को स्वरूप देने लगता हूँ। बात कहाँ से शुरू करूँ? पहाड़ मेरे उत्तर का इंतजार कर रहा है। मैं बोलने लगा, पहाड़ सुनने लगा। दोस्त, मैं इतना हूँ, तुम वर्षों से खड़े हो इसी जगह, इसी तरह, बिना हिले बिना डुले, न कहीं आना न कहीं जाना। तूफान आया और चला गया, बरसात आती है चली जाती है, बसंत आता है चला जाता है, पतझड़ आता है और चला जाता है। पर तुम यूं ही खड़े रहते हो, बिना कुछ बोले, बिना कुछ कहे। क्या तुम्हें कभी किसी से कोई शिकायत नहीं रहती? क्या कभी किसी बात पे खुश नहीं होते, नाराज नहीं होते? क्या तुम्हारे अंदर कोई दिल नहीं धड़कता? क्या तुम सिर्फ पत्थर हो, निर्जीव, बेजान? पहाड़ की मुस्कुराहट कहीं खो गई, शायद दुखी हो गया, शायद यादों में खो गया, शायद कुछ सोचने लगा, शायद मेरी तरह शब्दों को एक तारतम्य देने लगा। पर मैं इन सभी उपो से निर्विकार उत्तर की प्रतीक्षा में उसे देखता हूँ। सन्नाटा हमेशा की तरह बिना रुके अपना संगीत बिखेर रहा है, साए साए। शावक रोशनी से डरे अपनी खेहों में या झाड़ियों में छुपे, कुछ गिलहरियां पत्तियों के पीछे छुपे। एक नजदीक के पेड़ की डाल पे बैठी बटन सी आंखों से टुकुर टुकुर ताक रही है। अचानक झाड़ियों में कूदी और खड़खड़ की आवाज होकर शांत हो गई। तभी पहाड़ ने अपने शब्द हवा में उछाले। मेरे कान व पहाड़ के शब्द गलबहियां करने लगे। दोस्त, ये सही है, मैं यहीं और इसी जगह खड़ा हूँ वर्षों से, सदियों से, ना जाने कब से। हो सकता है जब पृथ्वी ने जन्म लिया हो तब से। ये भी सच है कि मैं पत्थर हूँ, पर यह भी सच है कि मेरे अंदर भी दिल है जो धड़कता है। इन मासूम शावकों में, गिलहरियों में, चिड़ियों में, हिरनों में,
इन छोटे व बड़े सभी जानवरों में। सूरज हंसता है तो मैं भी हंसता हूँ, चांद मुस्कुराता है तो मैं भी मुस्कुराता हूँ, हवाएं चलती हैं तो मैं गाता हूँ, फूल खिलते हैं तो मैं गुनगुनाता हूँ, बतियाता हूँ इन भंवरों से, इन कलियों से, इन सितारों से, इन अंधेरी रातों से। पर दोस्त, अफसोस तुम ये सब देख नहीं पाते, क्योंकि तुम बोझ से दबे हुए हो, क्योंकि तुम्हारी नजरें झुकी हुई हैं, क्योंकि तुम्हारी पीठ पर एक और पहाड़ उगाया है, क्योंकि तुम्हारी नजरें साफ साफ नहीं देख पा रही, क्योंकि अभी भी तुम बाजार के मोह जाल से नहीं निकल पा रहे हो, क्योंकि तुम्हारी नजरें अभी भी उस चमकीली चीज की रोशनी में चुंधिया रही हैं, जिसको पाने की लालसा में अपनी मोहब्बत खो बैठे हो, अपना सुख शांति सब कुछ खो बैठे हो। शायद तुम्हें ना याद हो, पर ये सच है, जब तुम मेरी गोद में हंसते थे, खेलते थे, अटखेलियां करते थे, तब तक तुमने कभी भी ऐसा सवाल नहीं किया था, क्योंकि तब तक तुम भी इस पहाड़ का हिस्सा थे। इन पेड़ों में तुम्हारी जान बसती थी, इन मासूम जानवरों के दिलों में तुम बसते थे, इन चट्टानों को जिन्हें तुम अब पत्थर कहते हो, उन पे बैठ घंटों तारों को निहारते थे, हवाओं को महसूसते थे। तुम अपने आप को इन नजारों, इन फिजाओं से अलग नहीं समझते थे, अपने आप को इस प्रकृति का हिस्सा समझते थे। तब तक तुम कभी इस तरह की बातें नहीं करते थे। मेरी नजरें अपराधी की तरह झुक गईं। पहाड़ उलाहना देता ही रहा। दोस्त, जंगल छोड़ने के बाद से, पहाड़ छोड़ने के बाद से तुमने तो हम लोगों से नाता ही तोड़ लिया था। तुम अपने आप में खोते चले गए, अपनी सभ्यता के नशे में चूर होते गए। तुम्हें लगा तुम तो इस बेजान पहाड़ से भी बड़े हो, तुम खुदा से भी बड़े हो, तुम आकाश से भी ऊंचे हो। पर यहीं तुम चूक गए। तुम भूल गए कि प्रकृति से बड़ा कुछ भी नहीं होता, न दुख न सुख, न पाप न पुण्य, न घर न बाहर, न सभ्यता न संस्कृति। तुम अपने अभिमान में हम सभी की उपेक्षा करने लगे। धीरे धीरे हम लोगों से दूर होते चले गए, और एक दिन तुमको मैं सिर्फ एक पहाड़ नजर आने लगा। हवाओं को पौधों के हिलने का प्रतिफलन समझने लगे, जानवरों को अपने भोजन व उपयोग की चीज समझने लगे, पूरे जंगल को अपने बाजार का कच्चा माल समझते रहे। फिर भी तुम्हारी तमाम उदासीनता व बर्बरताओं के बावजूद मैं चुप रहा, गवाह बना रहा, देखता रहा तुम्हारे हर एक काम को, जिन्हें तुम आज भी उपलब्धियां कहते हो। पर मुझे पूरा विश्वास था, एक दिन जरूर तुम लौट के आओगे और फिर इन पत्थरों में अपना सर पटकोगे, रोगे, पछताओगे, गिड़गिड़ाओगे। पर तब तक बहुत देर हो चुकी होगी। तुम्हारे लिए लौटना आसान ना होगा। मेरी आंखों से टप टप आंसू बरसने लगे, आंखों के आगे धुंधलापन छाने लगा, पहाड़ स्पष्ट होने लगा। मैंने कोहनी मेज पे रख हथेलियों से चेहरों को ढक लिया, पहाड़ के उलाहनों से बचने के लिए कान बंद कर लिए। फिर भी पहाड़ के शब्द रिस रिस के कानों में पड़ रहे थे। दोस्त, मैं ये नहीं कहता कि तुम अपनी पीठ पर लदे इस बाजार को कुएं में फेंक दो, या कि सभ्यता की इन गौरी शंकर चोटियों को यूं ही भुला दो या आग के हवाले कर दो। पर इतना जरूर कहना चाहूंगा कि कम से कम उन जड़ों को तो मत काटो जिनका तुम हिस्सा हो। हो सकता है तुम्हें याद हो या ना याद हो, पर तुम्हारे पूर्वज ऐसे न थे। वे भी सभ्यता के पुजारी थे, पर उन्हें एहसास था, अच्छी तरह मालूम था कि आदमी, पेड़, पहाड़, जंगल, जानवर सभी कुछ एक है, सभी कुछ उस प्रकृति का हिस्सा है, जिसमें परम पिता परमेश्वर की भी अलग से कोई सत्ता नहीं है। यदि हम एक अंग की उपेक्षा करते हैं तो दूसरे की अपने आप हो जाती है। यदि एक अंग को काटते हैं तो दूसरे पे उसका प्रभाव जरूर पड़ेगा। इसीलिए वे प्रकृति की हर छोटी से छोटी व बड़ी से बड़ी चीज को एक एक कर देखते थे, और इसलिए लकड़ी काटने से पहले पेड़ की पूजा करते थे, पहाड़ पे सड़क बनाने से पहले पूजा करते थे। गाय, भैंस, बैल, नाग सभी को वो या तो देवता मान पूजते या देवताओं का वाहन मान आदर करते थे। शायद तभी वो लोग आधुनिक कहे जाने वालों से ज्यादा सुखी व संतुष्ट थे। डबडबाई आंखों से पहाड़ को देख रहा था। पहाड़ कुछ पसीजने लगा। दोस्त,
अभी भी देर नहीं हुई है। बस जरूरत है अपनी भूल को मान के फिर से प्रकृति को अपना दोस्त समझो और प्रकृति के बीच उसी की तरह पूरी मासूमियत से रहना सीखो। जल्द ही एक बार फिर तुम्हें मैं पहाड़ नहीं, अपना दोस्त नजर आने लगूंगा। फिर से तुम मेरी बातें समझने लगोगे। मैं ही नहीं, ये पेड़ पौधे नदी नाले सभी तुम्हें रिझाने लगेंगे। ये सभी तुम्हारे साथ साथ गाएंगे, नाचेंगे, झूमेंगे। ये कह पहाड़ चुप हो गया। अब तक मेरी आंखों के आंसू भी थम चुके थे। सब कुछ साफ साफ नजर आने लगा था। उधर सूरज हंसता हुआ पहाड़ों के पीछे अपनी आरामगाह में जा रहा था। बादल दोबारा पहाड़ों के पीछे से निकल काले काले मेघ बन आसमान पे छा रहे थे। हवा उसी तरह सन्नाटे में गीत बुन रही थी। पत्तियां पेड़ पर हिलने लगी थी। गिलहरी फिर से झाड़ियों से निकल टहनी पे बैठ टुकुर टुकुर ताक रही थी मेरी तरफ, दोस्ती के लिए। खिड़की के बाहर आकर मैंने गिलहरी की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया। खुशी से गिलहरी फुदकती हुई दोबारा झाड़ियों में कूद गई। मैं मगन, पहाड़ खुश, पहाड़ और स्नो वाइट। 21 दिसंबर 2003। ऑफिस। मेज पूरब की तरफ, खिड़की पूरब की तरफ, खिड़की के पार पहाड़ पूरब की तरफ। आज भी खिड़की खुली है। दिवाकर अपने सातों रंग समेत मेज पे बस रहा है। पहाड़ खिला है, हरे भरे मटमैले रंगों में अपनी पूरी भव्यता के साथ, रोज सा, मानो सातों रंग छिटक दिए गए एक एक कर। इंद्रधनुष आसमान से उतर पहाड़ पे पसर गया हो। पहाड़ चुप तो आज भी है, पर है मन ही मन खिला खिला। आज मौन मैंने ही तोड़ा। दोस्त, हर रोज शुरू होती है अंतहीन यात्रा। सुबह देखे सपनों के साथ, उम्मीदों के साथ, अपने सच होने के। किंतु पल पल वक्त गुजरता है, रोशनी बढ़ती जाती है, छिन छिन सपने धुंधलाते जाते हैं, अंधेरा बढ़ता जाता है। सूरज सिर पे आता है, अंधेरा पूरी तरह फैल जाता है, अपने शून्य में खो जाते हैं। आंखों में सपने नहीं, अंधेरा होता है। वक्त अपनी रफ्तार से बढ़ता जाता है, अंदर का अंधेरा बाहर आने लगता है। सूरज अपनी मांद में छिपता जाता है। अंधेरा अंदर व बाहर दोनों जगह घिरता जाता है। दिन में टूटे सपने फिर जुड़ने लगते हैं, नए सपने बुनने के लिए। आज तुम्हारी आंखों में भी देख रहा हूँ एक हंसी, चेहरे पे मुस्कुराहट। क्या तुम्हारा कोई सपना सच हो गया है या कोई हसीन सपना देखा है? दोस्त, दुनिया एक सपना है, सपने ही दुनिया है। सपने हैं इसलिए दुनिया है। सपने ना होते दुनिया ना होती। क्योंकि सपना ही वर्तमान है, सपना ही भूत है, सपना ही भविष्य है। सपने बनते हैं जिजीविषा जीने की। सपने खत्म, जीवन खत्म। रही बात मेरी तो जान लो, पत्थर सपने नहीं देखते, मैं भी नहीं देखता। हाँ, सपने देखने वालों को जरूर देखा है, सपनों को टूटते देखा है। आओ मैं सुनाता हूँ तुम्हें एक कहानी। एक बुढ़िया थी जो कभी एक औरत थी, एक लड़की थी जो आज भी सपने बुनती है। उसी शिद्दत से जिस शिद्दत से उसने सपने बुने थे बचपन में, जवानी में। तो सुनो, मैंने अपने कान पहाड़ की शान चोटियों से लगा दी और आंखों को चट्टानों से चिपका दिया। दूर घाटियों से पहाड़ के शब्द उभरने लगे। कल्पना करो, यहाँ से दूर, बहुत दूर, सागर किनारे, खूबसूरत जगह गोवा में एक बहुत बड़े रईस की एक खूबसूरत सी लड़की की। गोरा रंग, नाटा कद, सुतवा नाक, साधारण पर बेहद आकर्षित करने वाली आंखें, कोमल शरीर, चंचल और शोख। नाम कुछ भी रख लो, वैसे तो हर लड़की की लगभग एक सी ही कहानी होती है। खैर, मैंने तो उसका नाम स्नो वाइट रखा है। हो सकता है उसका नाम कुछ और हो, पर मुझे यही नाम उसके लिए सबसे अच्छा और उपयुक्त लगा, इसलिए मैं उसको स्नो वाइट कह के पहचानता हूँ। स्नो वाइट एक किशोरी, पतली दुबली छोटी काया, कांधे पे लहराते घुंघराले लंबे बाल, बादलों के माफिक न जाने कब बरस जाए, आंखें उफनते झरने, सागर किनारे लहरों सी दौड़ती उछलती,
कभी रेत में औंधे लेट गहरी आंखों से देखना दूर तलक जहां जमीन व आकाश एकाकार होते हैं। स्नो वाइट उस बिंदु को देखती रहती देर तक, और देर तक, न जाने कब तक, न जाने क्या सोचती रहती। फिर उठती और फुदकने लगती सागर किनारे, घरौंदे बनाती रेत पे, सजाती संवारती। अभी पूरी तरह खुश भी ना हो पाती, अचानक लहर आती, स्नो वाइट भीग जाती, घरौंदा बह जाता। वो उदास होती, वो खुश होती और फिर उसी शिद्दत से लग जाती घरौंदा बनाने। सूर्य की किरणें उसके गोरे मुखड़े को रक्ताब कर देती, श्वेत जलकण गालों को भिगो देते। कुछ राजकण अलकावलियां संवारने के दौरान गालों से चिपक उसकी खूबसूरती को 1000 गुना कर देते। पर वो इन सबसे बेखबर सुंदर गुड़िया से पूरी तन्मयता से लगी रहती, बार बार रेत घर बनाने में, बेखबर इस बात से कि कोई किशोर उसे दूर से देखता रहता है, देख रहा है। अचानक किशोर स्नो वाइट के बगल आ खड़ा होता है। क्या मैं तुम्हारे साथ खेल सकता हूँ स्नो वाइट? कमल सी आंखें किशोर की आंखों से मिली, बाहों से उसने लटों को पीछे ढकेला। हाँ, क्यों नहीं जॉन। बस दोनों खेलने लगे, साथ साथ हंसने लगे एक साथ। अब दोनों अक्सर रेत किनारे दिख जाते, दौड़ते भागते खेलते। ऊब जाते तो लड़का समुद्र में छलांगे लगाकर दूर तक तैरता निकल जाता, लहरों के साथ वहां तक जहां धरती व आकाश मिलते हैं या मिलते से महसूस होते हैं। लड़की वहीं किनारे रेत में घरौंदा बनाती। इस तरह क्या देख रहे हो जॉन? कुछ नहीं स्नो, बस देख रहा हूं तुम कितनी सुंदर हो, बिल्कुल परी जैसी। हाँ, मैं परी ही तो हूँ, बिना परों की। पर तुम देखना, एक दिन मैं जरूर उड़कर आसमान में चली जाऊंगी, दूर, बहुत दूर। कहाँ? चांद पे? हाँ, चांद पे चली जाऊंगी। कोई बात नहीं, मैं भी इन समुद्र की लहरों पे चलता हुआ तुम तक पहुंच जाऊंगा। स्नो वाइट हंसती है, चांदनी छिटक जाती है। लहरों पे चल के तुम मुझ तक कैसे पहुंचोगे? पूर्णिमा को जब ज्वार भाटा आएगा तो लहरें ऊंची उठकर मुझको तुम तक पहुंचा देंगी। दोनों हंसते हैं, गडमड होते हैं, लहर और चांदनी हो जाते हैं। चांद शर्मा के मुंह छिपा लेता है, ताड़ वृक्ष भी लहरों से झूमते हैं। खामोशी। जॉन, देखो सागर कितना सुंदर है। हाँ, सागर है तो सुंदर है। क्यों? क्या सागर में तुम्हें कोई सुंदरता नहीं दिखाई पड़ती? इन लहरों में तुम्हें कोई संगीत नहीं सुनाई पड़ता? इन पेड़ों में कोई रूहानी खुशबू नहीं महसूस होती? स्नो, तुम इतनी भावुक क्यों? ये सब तो जिंदगी के हिस्से हैं। आओ मेरी बाहों में, देखो कितना आनंद है। स्नो को फिर अपने में घेर लेता है, अब भी गोद में छिप जाती है। नहीं, रिपीट, वो भी गोद में छुप जाती है। लड़की, सपना, घरौंदा, सचमुच का घरौंदा, और ढेर सारी रेत। रेत के किनारे फैला मीलों लंबा समुद्र, समुद्र के लहरें, लहरों पे फैली चांदनी, चांदनी के साथ साथ उड़ते स्नो और जॉन, दूर तक, बहुत दूर तक, चांद तक, सितारों के पार तक। सपना सच हुआ। लड़का लोहे के बड़े बड़े जहाज पे चढ़ लहरों पे उड़ते हुए चला गया, बहुत दूर, उससे भी बहुत दूर, जहां धरती व आकाश मिलते हैं या मिलते हुए प्रतीत होते हैं। लड़की, रेत, घरौंदा, इंतजार, मीलों लंबा इंतजार, समुद्र सा लंबा व अंतहीन। और एक दिन वो थक कर उड़ चली हवाई जहाज पे, परिचारिका बन। हवाई जहाज जब कभी बादलों के पार जाता तो वो अपनी पलकें फाड़ फाड़ बाहर देखती। शायद जॉन चांदनी की लहरों पे सवार हो, उससे पहले आ उसके लिए घरौंदा बना रहा हो। पर हर बार उसे निराशा ही मिलती। उम्मीद भरी आंखों में अश्रुकण झिलमिला उठते। धीरे धीरे स्नो की आंखों के सपने धुंधलाने लगे, आंसू सूखने लगे, वो फिर से मुस्कुराने लगी।
उसने ये सोच तसल्ली कर ली कि शायद जॉन उसके लायक ही ना रहा हो, या वो ही उसके लायक ना रही हो, या उससे कोई भूल हो गई हो। कारण जो भी रहा हो, पर जॉन वापस नहीं आया। शायद वापस आने के लिए गया भी नहीं था। कुछ पल के लिए मौन। इस तरह स्नो वाइट की जिंदगी का पहला बौना रस लेकर उड़ गया था। पहाड़ ने लंबी सांस ली। मैंने भी। पहाड़ चुप, उदास आंखों से अनंत आकाश को देखता। मेरी उत्सुक निगाहें आगे जानने को व्याकुल। कहने लगी, दोस्त आगे तो बोलो। पहाड़ कुछ देर सोचता रहा। बोला, स्नो जॉन के विरह में तपती गलती हंसती तो रहती, पर अक्सर चुप ही रहती, किसी से कुछ ना कहती, खोई खोई सी रहती। फिर भी उन खोई खोई सी उदास आंखों में न जाने कौन से जादू रहता कि देखने वाला स्नो को देखता ही रह जाता। पर वो इन सब से बेखबर अपनी ही दुनिया में डूबी रहती। फिर एक दिन स्नो हमेशा की तरह हवाई परिचारिका की ड्रेस में सजी धजी रूई के बादलों के बीच से उड़ रही थी। लोग उसे उड़न परी बोला करते थे, कारण वो सभी यात्रियों व सहायकों के काम व फरमाइशों को बड़ी तत्परता से मुस्कुराते हुए करती थी। खूबसूरत तो वो थी ही। एक राजकुमार की नजरें उससे मिली। राजकुमार वाकई किसी देश का राजकुमार था। देखते ही स्नो की खूबसूरती पे मर मिटा। ना जाने कब औपचारिक बातें अनौपचारिकता में बदल गई। स्नो राजकुमार के महल में रहने लगी। फूल से कोमल व रूई से हल्के बादलों को उसने अलविदा कह दिया। बादल स्नो से बिछड़ के खुश तो ना थे, पर स्नो की खुशी में वो खुश थे। स्नो एक बार फिर अपने नए घरौंदे में खुश थी। दिन हंसी खुशी बीत रहे थे। इन्हीं हंसी खुशी के दिनों में कब घरौंदा रेत के पिंजड़ों में बदल गया, स्नो को पता ही ना लगा। उड़न परी के पर न जाने कब कट चुके थे। दुनियादार राजकुमार देश दुनिया के कामों में व्यस्त रहने लगे। स्नो अभी कुछ कहती तो हंस के कहता, स्नो तुम्हें दुख किस बात का है? तुम्हें जो चाहिए वो सब कुछ मंगा सकती हो। किसी बात की कमी हो तो बोलो। हाँ, ये जरूर है कि एक रानी होने के नाते तुम्हारे कहीं आने जाने व बोलने बतियाने में कुछ प्रतिबंध तो रहेगी। और तुम तो जानती ही हो, शासन चलाना इतना आसान नहीं है, इसलिए तुम मेरा हर समय इंतजार ना किया करो। झील से आंखें उफना जाती ये सब सुन के। उड़न परी को याद आने लगता सागर की उन्मुक्त लहरें, मीलों लंबे फैले रेत पे बेलौस दौड़ना। घरौंदा रेत की ही होती, पर बनाती तो वो अपने ही हिसाब से तो वो थी। एक राजकुमार की नजरें उससे मिली। राजकुमार वाकई किसी देश का राजकुमार था। देखते ही स्नो की खूबसूरती पे मर मिटा। ना जाने कब औपचारिक बातें अनौपचारिकता में बदल गई। स्नो राजकुमार के महल में रहने लगी। फूल से कोमल व रूई से हल्के बादलों को उसने अलविदा कह दिया। बादल स्नो से बिछड़ के खुश तो ना थे, पर स्नो की खुशी में वो खुश थे। स्नो एक बार फिर अपने नए घरौंदे में खुश थी। दिन हंसी खुशी बीत रहे थे। इन्हीं हंसी खुशी के दिनों में कब घरौंदा रेत के पिंजड़ों में बदल गया, स्नो को पता ही ना लगा। उड़न परी के पर न जाने कब कट चुके थे। दुनियादार राजकुमार देश दुनिया के कामों में व्यस्त रहने लगे। स्नो अभी कुछ कहती तो हंस के कहता, स्नो तुम्हें दुख किस बात का है? तुम्हें जो चाहिए वो सब कुछ मंगा सकती हो। किसी बात की कमी हो तो बोलो। हाँ, ये जरूर है कि एक रानी होने के नाते तुम्हारे कहीं आने जाने व बोलने बतियाने में कुछ प्रतिबंध तो रहेगी। और तुम तो जानती ही हो, शासन चलाना इतना आसान नहीं है, इसलिए तुम मेरा हर समय इंतजार ना किया करो। झील से आंखें उफना जाती ये सब सुन के। उड़न परी को याद आने लगता सागर की उन्मुक्त लहरें, मीलों लंबे फैले रेत पे बेलौस दौड़ना। घरौंदा रेत की ही होती, पर बनाती तो वो अपने ही हिसाब से थी। याद आने लगती बादलों की। चिड़िया सा परी सा फुदक के उड़ जाना, आज इस देश में तो कल उस देश में। कितना मजा था, कितना आनंद था। स्नो ने एक बार फिर अपने कटे पर अलमारी से निकाले, साफ किया, पिंजड़े को छोड़ उड़ चली अनंत आकाश में।
बादलों ने एक बार फिर अपनी प्यारी उड़न परी का दिल खोलकर स्वागत किया, पर उसके परी के राजकुमार से अलग होने से कुछ उदास हो गए थे। इस बार स्नो बादलों से कहती, तुम लोग क्यों उदास होते हो? घरौंदा तो मेरा टूटा है, पर मैं तो उदास नहीं हूँ। आंसुओं को पीते हुए आगे कहती, दोस्त, घरौंदे तो होते ही टूटने के लिए। गलती मेरी ही है जो मैंने घर की जगह घरौंदे को पसंद करती हूँ। ये कह के खिलखिला के हंस देती। बादल भी मुस्कुरा देते, पर अंदर का दर्द दोनों ही महसूसते रहते। ये कह पहाड़ चुप हो गया। आगे का वाक्य मैंने ही पूरा किया, और इस तरह स्नो की जिंदगी का दूसरा बौना रस लेकर चला गया था। पहाड़ की आंखें मुझे देखती हैं, मेरी आंखें उसकी आंखों को। लंबा मौन, लंबी सांस और चंद। पहाड़ की आंखें मुझे देखती हैं, मेरी आंखें उसकी आंखों को। लंबा मौन, लंबी सांस और चंद शब्द, बस कहानी खत्म। स्नो घरौंदे बनाती रही, घरौंदे टूटते रहे। बौने जिंदगी में आते रहे, बौने जिंदगी से जाते रहे। एक दिन वो बौनों से ऊब के यही मेरे पैरों के तले सचमुच का घरौंदा बना रहने लगी है। अब वो बस उसी को सजाती है, संवारती है, उसी में खुश रहती है। आज भी उसके घरौंदे में 7 बौनों की प्रस्तर मूर्ति देख सकते हो, जमीन में लेटे बेजान। पर स्नो तो आज भी रातों को तारों को देखती है, बादलों से बतियाती है और खुश है। पर उसे आज भी चांद में जॉन दिखता है। अब पहाड़ चुप है, मैं भी चुप हूँ। खिड़की खुली है, गिलहरी पेड़ की खो में जा चुकी है, दाना दुनका लेकर। 8 अगस्त 2005। आज भी रोज की तरह खिड़की से देखता हूँ। पहाड़ धुंधला धुंधला दिख रहा है। बादल रोज की तरह छाए थे। हालांकि बारिश कई दिनों बाद आज थमी है, पर अभी भी कभी भी बरस उठने के लिए व्याकुल है। जेठ बैसाख के प्यासे झरने उन्मुक्त रूप से बह रहे हैं। खिड़की के ठीक सामने थोड़ा सा हटके दिखने वाला रिवर्स वाटरफॉल जब अपनी कुछ धाराओं को पर उछाल के फिर नीचे की ओर बहना शुरू करता है तो छटा देखने लायक होती है। पक्षी और ग्रामवासी झुंड के झुंड में कई दिनों बाद दाना दुनका लेके चले जा रहे हैं अपने अपने रास्ते। कोयल इस डाल से उस डाल उड़ उड़ गा रही, कौवे भी उसी में अपनी बेसुरी आवाज मिला काव काव कर रहे हैं। गिलहरी जड़ की खो में निकल कई बार चिक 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 करती हुई अपने मुंह में दाना लेकर उसी में घुस जाती है, और कई बार पेड़ पर भी आ जा चुकी है। पेड़ अपने नए पत्तों के साथ मगन है, मंद मंद बयार के साथ लय से लय मिला झूम रहा है। पेड़ नदी झरने सब नई तरंग में, धुले धुले नहाए नहाए शुभ शुभ। पहाड़ी सब देख सुन मगन है, खुश है। पहाड़ ने मेरे लंबे मौन को माने लक्ष्य कर लिया। अपनी चहकन दबा मेरे मौन व खामोशी के साथ एक होने की कोशिश कर चहकन दबा मेरे मौन व खामोशी के साथ एक होने की कोशिश करते हुए। दोस्त, इतने खुशनुमा माहौल में भी तुम पता नहीं क्या सोच रहे हो, मन ही मन अपने शब्दों को तारतम्य देते हुए। दोस्त, आदमी भी तो एक पहाड़ ही है। न जाने कितनी सुरंगें छुपाए रखता है हर एक आदमी, न जाने कितनी खाइयों और खंदकों से उभरा होता है एक चोटी तक पहुंचने के लिए। उसकी पीठ पे न जाने कितने जंगल उगा करते हैं। कहानी समाप्त। पहाड़ मेरा दोस्त।